অযোধ্যায় আজ রামলালার প্রতিষ্ঠা এবং সেই প্রতিষ্ঠা করবেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী। 10:25 নির্ধারিত সময় প্রধানমন্ত্রীর মহর্ষি বাল্মীকি আন্তর্জাতিক বিমানবন্দরে ইন্ডিয়া ওয়ান বিমানে চেপে পৌঁছানোর এবং ইন্ডিয়া ওয়ান বিমানে চেপে মহর্ষি বাল্মীকি আন্তর্জাতিক বিমানবন্দরে নামার পর সেখান থেকে হেলিকপ্টারে অযোধ্যার হেলিপ্যাডে পৌঁছবেন প্রধানমন্ত্রী। পৌঁছবেন 10:45 নাগাদ, 10:55 রাম মন্দির প্রাঙ্গণে পৌঁছে যাবেন প্রধানমন্ত্রী। বেলা 12টার পরে শুরু হবে উদ্বোধন অনুষ্ঠান। এই 11টা থেকে 12টা প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী রাম মন্দিরের ভেতরেই থাকবেন। রামলালার বিগ্রহে প্রাণ প্রতিষ্ঠার আচার অনুষ্ঠান শুরু হবে 12:05। টানা 50 মিনিট ধরে চলবে এই অনুষ্ঠান। 12:55 সব আচার অনুষ্ঠান সেরে উদ্বোধন স্থল ছেড়ে বেরিয়ে যাবেন প্রধানমন্ত্রী। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অমিতাভ বচ্চন, ভিভিআইপি দের অন্যতম অমিতাভ বচ্চন পৌঁছে গেলেন অযোধ্যায়। অমিতাভ বচ্চন পৌঁছে গেলেন অযোধ্যায়। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন একসময় এই উত্তরপ্রদেশেই অমিতাভ বচ্চন উত্তরপ্রদেশ থেকে এলাহাবাদ থেকে সাংসদ হয়েছিলেন কংগ্রেস জমানায়। এই অমিতাভ বচ্চন তিনি আবারও ফিরে এসেছেন উত্তরপ্রদেশে রামলালার প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অমিতাভ বচ্চন পৌঁছে গিয়েছেন ভিভিআইপি দের তালিকায় অন্যতম অমিতাভ বচ্চন। 60 জন ভিভিআইপি দের মধ্যে অন্যতম অমিতাভ বচ্চন পৌঁছে গিয়েছেন। তার সঙ্গে রয়েছেন অভিষেক বচ্চন। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অমিতাভ বচ্চন এবং অভিষেক বচ্চন দুজনেই পৌঁছে গিয়েছেন অযোধ্যা মন্দির প্রাঙ্গণে। দেশ জুড়ে এবং দেশের বাইরেও ভিভিআইপিরা আজকে এসে পৌঁছচ্ছেন অযোধ্যায়। খুব স্বাভাবিকভাবেই তাদের নিরাপত্তায় অন্তত 13,000 নিরাপত্তারক্ষী মোতায়েন থাকছেন বলেই আমাদের কাছে খবর। 900 জন ভিআইপি এবং অন্তত 60 জন ভিভিআইপি আজকে এসে পৌঁছবেন এই অযোধ্যা মন্দিরে রামলালার প্রতিষ্ঠা উপলক্ষে। সেই উপলক্ষে আজ মেতে উঠেছেন অযোধ্যাবাসী। হিন্দু ধর্মের চামড়ার বাদ্য বাজাতে হয় যখন কোনো এই ধরনের প্রাণ প্রতিষ্ঠার উৎসব হয়, তখন চামড়ার বাদ্য বাজাতে হয় এবং সেই কারণেই অন্তত 50 জন বাদক আজকে উপস্থিত রয়েছেন। তারা মন্দিরে সকাল থেকে সন্ধে পর্যন্ত তারা এই দুন্দুভি বাজাবেন। আপনারা দেখতে পেলেন সেই ছবি। রাজ্য তথা বিশ্বের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে লোকজন আসছেন অযোধ্যা নগরীতে, তাদের প্রতিটি খুঁটিনাটি স্পষ্টভাবে বোঝাতে। আমাদের সঙ্গে এই মুহূর্তে রয়েছেন আমাদের প্রতিনিধি বাসুদেব যাদব, অযোধ্যা থেকে সরাসরি রয়েছেন তিনি। আমরা সরাসরি চলে যাব বাসুদেবের কাছে। বাসুদেব জি, এ ফিলহাল ইহাঁ কা মাহৌল কেসা হ্যায় বতাইয়ে দর্শকো কো। जी बिल्कुल, बता दें कि अयोध्या में भगवान रामलला का भव्य दिव्य मंदिर बन चुका है, मूर्ति भी स्थापित कर दी गई है। आज राम मंदिर का उद्घाटन है, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी उसमें शिरकत करने वाले हैं। कुछ ही समय शेष है कि देश के प्रधानमंत्री यहां पर आएंगे, मंदिर का उद्घाटन करेंगे। उनसे पूर्व उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी यहाँ पे आ गए हैं, साथ ही जिनको आमंत्रित किया गया था वीवीआईपी लोग यहाँ पे कार्यक्रम में आए हैं। धर्मगुरु हैं, नेता जो हैं और खिलाड़ी हैं, अधिकारी हैं, सभी लोग कार्यक्रम में शिरकत कर रहे हैं। पूरी अयोध्या राममय हो चुकी है, जगह जगह गीत संगीत वादन नृत्य का कार्यक्रम चल रहा है और वीवीआईपी लोग जो हैं आमंत्रित सदस्यगण वे राम जन्मभूमि परिसर में जा रहे हैं, वहाँ प्राणप्रतिष्ठा उत्सव का कार्यक्रम चल रहा है। बहुत ही राममय माहौल है यहाँ का, भक्तिमय माहौल है। काफी संख्या में बाहर से श्रद्धालु आए हैं, भक्तगण आए हैं। बताते चले कि पूरी अयोध्या राममय हो चुकी है, व्यापक सुरक्षा व्यवस्था का इंतजाम किया गया है और जनपद के डीएम नीतीश कुमार, यहाँ के कप्तान राज करण नैयर और आईजी प्रवीण कुमार द्वारा सुरक्षा व्यवस्था का व्यापक इंतजाम किया गया है। बता दें जो राम भक्त आ रहे हैं उनका पुष्प वर्षा करके स्वागत किया जा रहा है। जो यहाँ का
एयरपोर्ट है, हेलीपैड है और धर्मपथ है, राम जन्मभूमि पथ है, सभी पथों को फूलों से सजाया और संवारा गया। जगह जगह सांस्कृतिक कार्यक्रम हो रहे हैं, पूरा माहौल जो है रिलीजियस है, बहुत ही धार्मिक माहौल है और जो बाहर से आ रहे हैं हर्षित है, प्रफुल्लित है, बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ पे व्यवस्था किया गया है। और कुछ ही समय शेष है कि देश के प्रधानमंत्री इस कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए आएंगे और उनका जो एयरपोर्ट पर है वहां पर ही स्वागत किया जाएगा। जो भाजपा के सांसद हैं लल्लू सिंह, यहां के विधायक वेद प्रकाश गुप्ता, रामचंद्र यादव और सहित अन्य जो भाजपा के नेता हैं, महापौर हैं, उनका स्वागत सम्मान करेंगे। बस इंतजार की घड़िया जो 500 वर्षों का संघर्ष रहा हुआ खत्म हो चुका है, मंदिर बन चुका है, यहाँ पे प्रतिमा स्थापित की जा चुकी है, बस इंतजार है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का, जब वो आएंगे मंदिर का और भगवान रामलला के आंखों का पट्टी खोलेंगे, मंदिर का उद्घाटन करेंगे और इसी के साथ ये जो मंदिर बना है राष्ट्र को समर्पित कर दिया जाएगा। उद्घाटन के बाद सभी लोग आकर यहाँ पे दर्शन पूजन कर अपना जीवन धन्य कर सकेंगे। जी जी वासुदेव जी, ये पूछना है कि आप आज बहुत सारे वीवीआईपी आने वाले हैं तो इसके उन लोग का जो एंट्री है कैसे एंट्री मिलेगी उनको? जी बिल्कुल, बता दें कि जो वीआईपी आ रहे हैं एरोप्लेन से आ रहे हैं तो कोई हेलीकॉप्टर से आ रहा है। सर्वप्रथम यहाँ का जो अयोध्या का इकलौता एयरपोर्ट है वाल्मीकि एयरपोर्ट, वहाँ पे उतर रहे हैं और वहाँ से सीधे फ्लीट के द्वारा धर्मपथ और लता मंगेशकर चौक, रामपथ होते हुए सभी को वाहनों और फ्लीट के द्वारा लाया जा रहा है। सभी राम जन्मभूमि परिसर में जा रहे हैं, प्रार्थना उत्सव हो रहा है, वहाँ पे सभी लोग कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। अब वीआईपी की अगर बात करें तो देश के प्रधानमंत्री इस कार्यक्रम में आ रहे हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कल ही आ गए हैं, राज्यपाल यहाँ के आनंदीबेन पटेल भी आ चुके हैं, इसके अलावा बाबा रामदेव जी आ रहे हैं और देवरारी बापू जी आ रहे हैं और बड़े बड़े धर्मगुरु, धर्म सम्राट, जो भी धार्मिक व्यक्ति हैं, पृष्ठ हैं, सभी लोग यहाँ पे आ रहे हैं। और तरीके से ये क्यूआर कोड दिखाने का बात चल रहा था, वही हम सुने थे, इसके बारे में क्या जानकारी है आपके पास? जी बिल्कुल, बता दें जो वीआईपी लोगों को आमंत्रित किया गया है उनको एक निमंत्रण पत्र दिया गया है, इनविटेशन कार्ड दिया गया है और उसमें क्यूआर कोड है, जब उसको मोबाइल से हम स्कैन करते हैं तो उसमें नाम, पता, आधार, मोबाइल नंबर, लोकेशन सब कुछ उसमें स्पष्ट दिखता है। जब क्यूआर कोड क्लियर हो जाता है, उसको चेक कर लेते हैं सिक्योरिटी, तभी लोगों को राम जन्मभूमि परिसर में जाए लोगों को जाने दिया जा रहा है। सुरक्षा के दृष्टिकोण से ऐसा किया गया है ताकि जिसके नाम से कार्ड है, जिसके नाम से न्योता है, जिसको इनविटेशन कार्ड दिया गया है, केवल एक ही व्यक्ति एक कार्ड पे राम जन्मभूमि परिसर में एंट्री पा सकते हैं। तो सुरक्षा की अगर बात करें तो यहाँ पे सिविल पुलिस लगाई गई है, जल पुलिस लगाई गई है, ड्रोन कैमरे से भी मॉनिटरिंग किया जा रहा है, जगह जगह सुरक्षा व्यवस्था के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। बस इंतजार है देश के प्रतिनिधि একদম অযোধ্যার মন্দির প্রাঙ্গণ থেকে ছিলেন আমাদের প্রতিনিধি বাসুদেব যাদব।